ଆଜି ଆମେ ଦେଖିବା ଗଡ଼୍ରେଜର ଯେଉଁ ମେଡ଼ିକାଲ ରେଫ୍ରିଜରେଟର ଅଛି, ତ ମେଡ଼ିକାଲ ରେଫ୍ରିଜରେଟର ଯେଉଁ ଡାଟା ଲଗର୍ ଆସୁଛି, ତ ସେ ଡାଟା ଲଗର୍କୁ ଆମେ କେମିତି ସେଟିଂ କରିବା। ସେଟିଂ ଇନ୍ ଦ ସେନ୍ସ ଆମକୁ ଡାଟା ଲଗର୍ରେ ଡେଟ୍, ଟାଇମ୍, ଆୱାର୍, ଇୟର୍, ତ ଆମକୁ ଏଇସବୁ ଜିନିଷ ଗୁଡ଼ା ସେଟିଂ କରିବାର ଅଛି। ତ ଏଇ ଯେଉଁ ଡାଟା ଲଗର୍ଟା ଆପଣମାନେ ଦେଖୁଛନ୍ତି, ଏଇ ଡାଟା ଲଗର୍ଟା ମେସିନ୍ ସହିତ ଫିକ୍ସଡ୍ ହେଇକି ଆସିଥିବ। ମୁଁ କେମିତି ଫିକ୍ସଡ୍ ହେଇକି ଆସିଥିବ ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ ଇମେଜ୍ ଦେଖାଇଦେବି। ଆଣ୍ଡ ଆପଣଙ୍କୁ କ'ଣ କରିବାର ଅଛି, ଫିଲ୍ଡରେ ଏଇ ଡାଟା ଲଗ୍ରୁ ସେଟିଂ କରିବାର ଅଛି। ଆଣ୍ଡ ଏମିତି ଗୋଟେ ସେନ୍ସର୍ ଥିବ, 3.5 mm ଜ୍ୟାକ୍ର ଗୋଟେ ସେନ୍ସର୍ ଥିବ। ତ ଏଇ ସେନ୍ସର୍କୁ ମୋତେ ଏଇ ଯେଉଁ ସାଇଡ଼୍ରେ ଆପଣମାନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ଏଇ ସାଇଡ଼୍ରେ ଗୋଟେ 3.5 mm ଜ୍ୟାକ୍ ଅଛି। ଏ ଜ୍ୟାକ୍ରେ ମୋତେ ଫିଲ୍ଡରେ ଏଇ ସେନ୍ସର୍କୁ ଇନସର୍ଟ କରିବାର ଅଛି। ଏହା ଭିତରେ ଜଷ୍ଟ ମୁଁ ଯେମିତି ଏବେ ଆପଣମାନେ ଦେଖାଉଛି, ତ ଏମିତି ମୋତେ ଇନସର୍ଟ କରିବାର ଅଛି। ଥ୍ରୀ ପଏଣ୍ଟ ଫାଇଭ ଏମ୍ ଏମ୍ ଜ୍ୟାକ୍, ଯେମିତି ଆପଣଙ୍କ ଇୟରଫୋନ୍ ଆସେ ମୋବାଇଲରେ, ଜଷ୍ଟ ସେମ୍ ଜ୍ୟାକ୍ ଅଛି। ସମସ୍ତେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ 3.5 mm ଅଛି, ଏଇଠି ଜ୍ୟାକ୍ ବି ଅଛି। ଆଣ୍ଡ ଏଇ ଯେଉଁ ସେନ୍ସର୍ଟା ଅଛି, ଏଇ ସେନ୍ସର୍ଟା ମେସିନ୍ ସହିତ ଲାଗିକି ଆସିଥିବ। ତ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଏଇ ସେନ୍ସର୍ରେ କିଛି ଇଣ୍ଟରପ୍ଟ କରିବା ଦରକାର ନାହିଁ। ତ ଏଇ ସେନ୍ସର୍ଟା ମେସିନ୍ ସହିତ ଫିକ୍ସ ଥିବ। ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଫିଲ୍ଡରେ କେବଳ ଏଇ ଜ୍ୟାକ୍ଟାକୁ ଲଗାଇବାର ଅଛି। ବଟ୍ ଏଇ ଜ୍ୟାକ୍କୁ ଲଗାଇବା ଆଗରୁ ମୋତେ ଏଇ ଡାଟା ଲଗର୍ ଯେଉଁ ଅଛି, ଏଇ ଡାଟା ଲଗର୍କୁ ସେଟିଂ କରିବାର ଅଛି। ତ ଡାଟା ଲଗର୍କୁ ଆମେ କେମିତି ସେଟିଂ କରିବା ମୁଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଏଇ ଭିଡ଼ିଓରେ ଡିଟେଲ୍ସ ବତେଇବି। ତ ଫାଷ୍ଟ ଡାଟା ଲଗର୍କୁ ଆମେ ଆକ୍ଟିଭ୍ କରିବା ପାଇଁ ଆମେ ଯେଉଁ ଅପର୍ ଆରୋ ବଟନ୍ ଅଛି, ଅପର୍ ଆରୋ ବଟନ୍କୁ ଆମେ 10 seconds ପ୍ରେସ୍ କରି ରଖିବା। ଟେନ୍ ସେକେଣ୍ଡ ପ୍ରେସ୍ କରି ଛାଡ଼ିଲା ପରେ ବଟନ୍କୁ ଏସ୍ଆର୍ ମାନେ ସେଣ୍ଟ ରେଲିଭେଣ୍ଟ ଡାଟା ମାଗିବ। ତାପରେ ମୋତେ ଏଣ୍ଟର୍ ବଟନ୍କୁ ପ୍ରେସ୍ କରିବାର ଅଛି। ଏଣ୍ଟର୍ ବଟନ୍କୁ ଥରେ ପ୍ରେସ୍ କରି ଛାଡ଼ିଲେ DD ଲେଖା ଆସିବ। DD ମାନେ ସେ ଡେଟ୍ ମାଗୁଛି ଏବେ। ତ ମୋତେ ଆଉଥରେ ଏଣ୍ଟର୍ କରିବାର ଅଛି। ଏଣ୍ଟର୍ କଲେ ସେ ମୋତେ ଡେଟ୍ର ନମ୍ବର୍ ଭାଲ୍ୟୁ ପଳାଇ ଆସିବ। ନମ୍ବର୍ ଭାଲ୍ୟୁ ଏଠି 4 ଅଛି। ସପୋଜ୍ ମୁଁ 5, 6, 7, 8 ମାନେ ମୋ ଅପର୍ ଆରୋକୁ ୟୁଜ୍ କରିକି ମୁଁ ଡେଟ୍କୁ ବଢ଼େଇ ପାରିବି। ଆଉ ଏଫ୍କୁ ୟୁଜ୍ କରିକି, ଏଫ୍ ବଟନ୍ ଯେଉଁ ଅଛି, ଏଫ୍ ବଟନ୍କୁ ୟୁଜ୍ କରିକି ମୁଁ ଡାଉନ୍ ଡେଟ୍କୁ କମେଇ ପାରିବି। ସପୋଜ୍ ଆଜି ହେଉଛି ସପୋଜ୍ 12 ତାରିଖ, ତ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 12 ତାରିଖ ମୋର ହେଇଗଲା। ତ ଏଇଠି ମୋର ଡେଟ୍ ଫିକ୍ସ ହେଇଗଲା। ଡେଟ୍ ଫିକ୍ସ ହେଲା ପରେ ମୁଁ ଆଉଥରେ ଏଣ୍ଟର୍କୁ ପ୍ରେସ୍ କରିବି। ଏଣ୍ଟର୍ ପରେ ଆସିବ MM ମିନ୍ସ ମନ୍ଥ। ମନ୍ଥ ପାଇଁ ମୁଁ ସେମିତି ଆଉଥରେ ଏଣ୍ଟର୍କୁ ପ୍ରେସ୍ କରି ଛାଡ଼ିବି। ଏଣ୍ଟର୍ ପ୍ରେସ୍ କଲେ ଏଠି ଆସୁଛି 02। 02 ମିନ୍ସ ଏଇଟା ଫେବୃଆରୀ ଅଛି। 03, 04, 05, 06, 07, 8, 9, 10, 11, 12, again 1 ମାନେ ଜାନୁଆରୀ ପଳାଇ ଆସିଲା। ସେମିତି ମୁଁ ଏଇଠି ଏଫ୍ ବଟନ୍କୁ ୟୁଜ୍ କରିକି ମୁଁ ଡାଉନ୍ କରିପାରିବି। 2, 1, 12, 11, 10 ସେମିତି ଆଉଥରେ ମୁଁ ଅପର୍ ଆରୋକୁ ୟୁଜ୍ କରିକି ମୁଁ ମନ୍ଥକୁ ସେଟ୍ କରିପାରିବି। ସପୋଜ୍ ଏଇଟା ଜାନୁଆରୀ ଅଛି, ତ 01 ସିଲେକ୍ଟ ହେଇଗଲା। ଦେନ୍ ମୁଁ ଏଣ୍ଟର୍ ପ୍ରେସ୍ କଲି। ତାପରେ ମାଗୁଛି YY ମିନ୍ସ ଇୟର୍। ଇୟର୍ ମାନେ ଇୟର୍ କେବଳ ଲାଷ୍ଟ ଦୁଇଟା ଡିଜିଟ୍ ସେ ନେବ। ସପୋଜ୍ ଏଇଟା 2021 ମାନେ 2021 ମାନେ ଲାଷ୍ଟ ଦୁଇଟା ଡିଜିଟ୍ ମାନେ ଓନ୍ଲି 21। YY ଆସିସାରିଲା ପରେ ମୁଁ ଆଉଥରେ ଏଣ୍ଟର୍ ପ୍ରେସ୍ କରିବି। ଏଣ୍ଟର୍ ପ୍ରେସ୍ କଲେ ଏଠି 20 ଆସୁଛି। 20 ମାନେ 2020 ଆସୁଛି। ତ ମୁଁ ଆଉଥରେ ଅପର୍ ଆରୋକୁ ୟୁଜ୍ କରିବି। 2021 କିମ୍ବା 2022 କିମ୍ବା 2023 କରିପାରିବି। ସେ ଅନୁସାରେ ଏଫ୍ ବଟନ୍କୁ ପ୍ରେସ୍ କରିକି ମୁଁ 2022, 2021 ସେଟ୍ କରିପାରିବି। ତ ଏଇଟା ମୋର 2021 ଅଛି ମାନେ ମୁଁ 21 ରଖିକି ମୁଁ ଏଣ୍ଟର୍ ପ୍ରେସ୍ କରିବି। ଏଣ୍ଟର୍ ପ୍ରେସ୍ କଲା ପରେ ତାପରେ ମାଗିବ ଏଚ୍ଆର୍ ମିନ୍ସ ଆୱାର୍। ତ ଆୱାର୍ ସବୁବେଳେ ମନେ ରଖିଥାନ୍ତୁ, ଏଇଟା 24 ଆୱାର୍। 24 ଆୱାର୍ ମାନେ ସପୋଜ୍ ତୁମେ ଦିନ 2ଟାରେ ମେସିନ୍ ଇନଷ୍ଟଲ୍ କରୁଛ ମାନେ 12 + 2 ତମର 14। ତ ମୋତେ ଏଇଠି 14 ଏଣ୍ଟର୍ କରିବାର ଅଛି। ସପୋଜ୍ ଏବେ ଇଭିନିଂ 6ଟା ହେଇଛି, 6ଟା ହେଇଛି ମାନେ ମୋତେ ଏଣ୍ଟର୍ କରିବାର ଅଛି 18। ତ ସେଥିପାଇଁ ମୁଁ ଏଣ୍ଟର୍ ପ୍ରେସ୍ କଲେ ମୋର ଭାଲ୍ୟୁ ପଳାଇ ଆସିବ। ଭାଲ୍ୟୁ ଆସିଲା ପରେ ସପୋଜ୍ ଇଭିନିଂ ମୋର ଏବେ 6ଟା ହେଇଛି, 6ଟା ହେଇଛି ମାନେ 24 ଆୱାର୍ ଫର୍ମାଟ୍ରେ 6ଟାକୁ ମୁଁ କହିପାରିବି 6 + 12 ମାନେ 18। ତ ଏଇଠି ମୁଁ 18 ସେଟ୍ କରିବି। 13, 14, 15, 16, 17, 18 ତ 18 ପ୍ରେସ୍ କରି ମୁଁ ତାପରେ କ'ଣ କରିବି, ଏଣ୍ଟର୍ ପ୍ରେସ୍ କରିବି। ଏଣ୍ଟର୍ ପ୍ରେସ୍ କଲା ପରେ ସେ ମାଗିବ ମିନିଟ୍।
मिनिट जो मागिव एम एन डिस्प्ले आस मिनिट भी आसला मुझे एंटर प्रेस करी एंटर प्रेस कला परे जिते मिनिट हो छा कोड़े कि छा अठर जहाँ भी जो टाइम होता तुम ये तुम मिनिट को प्लस करपर आफ को यूज करके मिनिट को तुमने माइनस करपर तो ये जो माइनस होती समस्त देख पार्थ तो सपोज ए छा बयालीस तो मु 42 सेट कर दिले सेट कला परे मु तापरे एंटर मागिबी एंटर मारला परे से लास्ट को एसबीई सेफ सेफ पई से मते मागिबो सपोज तमे आ भीतर जदि किछि भूल कर देछ सपोज तमे लागिला मु किछि भूल डाटा एंट्री कर देछि तो तमे जदि सेफ ऑप्शन मागिला जदि मु एंटर बटन को प्रेस न करबी गोटे मिनिट भीतर ताले तमे जते भी डाटा भीतर भर्ती करछ सब डाटा ऑटोमेटिकली इरेज हो माने ऑटोमेटिकली डाटा डिलीट हो जइबो तो एसबीई मागिछि मु एपर्यंत देख एपर्यंत मु एंटर बटन को प्रेस करिनि मु एंटर बटन प्रेस करि मु सेमती खाली ब्लैंक छाड़ दी देखियो से ऑटोमेटिकली डिस्प्ले ऑफ हो जइबो डिस्प्ले ऑफ हो जइबो माने कोन होबो जहाँ भी मु डाटा एंट्री कली डेट ईयर मंथ टाइम मिनिट ऑटोमेटिकली सेटा इरेज हो जइबो पुणी आउथरे स्टार्टिंग रु आसिबो स्टार्टिंग रु मु जेमती ऑन कली सेमती मते आउथरे ऑन करिबा पड़िबो तो जदि तमन फील्ड रे लागुजी किछि भूल डाटा तमे एंट्री कर देछ तो तमे सेठू किसी बटन प्रेस न करी सेफ ऑप्शन पूर्वर किसी भी बटन प्रेस करनी गोटे मिनिट पर एबे देख पार थो तमने देख डिस्प्ले ऑफ हेगला डिस्प्ले ऑफ हेगला माने मु सेफ करी नथिली सेफ न करे पर डिस्प्ले ऑफ हेगला मीन्स एटा कोन मु जहाँ भी डाटा एंट्री करछि सब मोर ऑलरेडी डिलीट हेगला तो तमे फील्ड रे जदि किसी एमती असुविधा होछि तमको लागुछि तो तमने सेफ करिवनी सेफ न कले ऑटोमेटिक जहाँ भी भूल डाटा तुम एंट्री करथियो ऑटोमेटिक डिलीट हो जइबो तो एबे आमे आउथरे स्टार्टिंग रु आउथरे देखिबा कि मु केमती आउथरे सेफ करिवि तो पुणी आउथरे स्टार्टिंग रु देखौछि मु अपर आरो को प्रेस कर रखिबि 10 सेकंड 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 दस सेकेंड पर मु अपर आर छाड़ला परे एसआर लिखिकी आसब एसआर लिखिकी आसला परे मु एंटर मारि एंटर मारे मतलब डेट पचार डेट मुझे आ पूर्व कहती डेट आसला परे मतलब आउे एंटर प्रेस करा पड़ो एंटर प्रेस कर सारा परे मोर जहाँ भी डेट थी मुझे डेट लिखली सपोज आज 12 तारीख अच्छी 12 तारीख एंटर कली एंटर पर मागिव मंथ मागिव मंथ आस सारा पुणी आउे एंटर करी एंटर कर सारापर जहाँ भी मंथ अच्छी सपोज यहाँ मोर जानुरी अच्छी जानुरी मु एफ बटन को यूज करी मु डाउन कली जानुरी मीन्स 01 करी मु एंटर प्रेस कली तापर ईयर वाई वाई माने ईयर ईयर मारला परे पुणी आउ थरे एंटर मारबी एंटर मारले ईयर रो सबले लास्ट दीटा डिजिट ही तुम एंट्री करियो जेहेतु एटा 2021 हेची तो मु 21 एंट्री करी पुणी एंटर मारली एंटर मारला परे आवर आवर माने आ पूर्वर जेमती कहली एटा सेमती 24 आवर तो आवर मते सेटिंग करियार अछि आवर आसला पर पुणी आउ थरे एंटर प्रेस करी एंटर प्रेस कला परे से मते मागिव केते आवर तो सपोज एबे मोर संध्या 6टा हेची तो मु 18 18 मीन्स 24 आवर फॉर्मेट रे इवनिंग 6टा देन मु आउ थरे एंटर प्रेस करी एंटर प्रेस कला मते मिनिट मागिव मिनिट मागला परे आउ थरे एंटर प्रेस करी आउ थरे एंटर प्रेस कला परे मु मिनिट जहा भी थिवो सपोज एबे 6टा 20 हेची तो मु 6टा 20 देकी मु एंटर कली एंटर कला पर जब सेफ ऑप्शन मागिव पुणी आउ थरे मु एंटर मारबी एंटर मारला पर देखिव एठी देख दुटा एलईडी अच्छी गोटे रनिंग एलईडी अच्छी आ गोटे स्टॉप एलईडी अच्छी दुटा रेड कलर अच्छी तो स्टॉप एलईडी एबे ब्लिंक होची ब्लिंक एबे एथि पे होची जे बिकॉज मु सेंसर कनेक्शन एपन जाय करी नाही जेहेतु मु सेंसर कनेक्शन करी नाही तो तमे माने जेतले डाटा सेटिंग करिव फास्ट डाटा सेटिंग कर सला परे तापर मु कोन करबी मु एई सेंसर को कनेक्ट करबी सेंसर कनेक्ट कला परे तार 10 मिनिट पर मेसीन कोन करबो डाटा रीडिंग नवा स्टार्ट करबो 10 मिनिट भीतर आमे ताको छाड़ देबा 10 मिनिट पर जो टेम्परेचर रीडिंग आसीबो सेटा एठी रनिंग लाइट जळियो उपरे एबे जो स्टॉप लाइट जळजी माने एपन दे जाय से रीडिंग नै नाही जतले रनिंग लाइट उपरे जळियो स्टार्ट हबो जानिबो मोर मेसीन सेंसर रु डाटा रीड कला रीड करिबो स्टार्ट कला एपन दे स्टॉप जळजी माने एपन दे जाय से माने प्रोसेसिंग करछि एपन दे डाटा से रीड करी नाही सेंसर तो या पूर्व मु किछडा जिंस कह दउछि एठी गोटे बैटरी सिंबल तुम मैंने देख पार्थ
ए बैटरी सिंबल कौन या भितर गोटे इनबिल्ट बैटरी अच्छी जमी आप हाथ घंटार जमी गोटे राउंड कलर बैटरी आसे तो या भितर गोटे इनबिल्ट बैटरी अच्छी से नेक्स्ट भिडियो देखे बैटरी केमी खोल तो ये बैटरी जो लॉन्जिबिलिटी देखो ये बैटरी ये ऑलरेडी मोर देखेदेव जो बैटरी लेवल इंडिकेटर तो जिते बड़े मेसीन रैटेरी सर आसे डाटा लगर बैटरी सर आस सात दिन आगुरी कौन कर इंडिकेटर कौन कर इंडिकेटर सब धप धप हम मानते ब्लिंक हम डिस्प्ले कर सात दिन आगुरी जो मोर बैटरी सर आदि यही इंडिकेटर टा ब्लिंक हम तो ये इंडिकेटर ब्लिंक हेल्ले तुम मैंने जानवे जो मोर बैटरी सर आस मत बैटरी चेंज करार अच्छी तो एपर्त देख ए स्टप मोर अच्छी स्टपटा जो रनिंग हम रनिंग हेल्ले जानवे मोर रीडिंग नबा स्टार्ट हला तो एटा जनरली 10 मिनिट्स टाइम लगे तो 10 मिनिट्स आम वेट करवा तो या भितर मुझे आउटे जिनस कह दौर जेनराली कौन हम यही डाटा लगर गोटे फैसिलिटी कौन दी जिते तुम गोटे बटन प्रेस कर प्रेस कर तुम जो छाड़देव तो तार 10 सेकेंड पर डिस्प्ले ऑटोमेटिक ऑफ हो जाए तो डिस्प्ले ऑटोमेटिक ऑफ ये ऑप्शन दी तुम बैटरी सेविंग एटा ऑफ ऑप्शन दी तो एपर्त भी तुम मैंने देख पार्थ स्टॉप रो एलईडी जलुची स्टॉप एलईडी जितने रनिंग एलईडी जल रनिंग एलईडी माने मोर सेंसर रु डाटा लगर डाटा नवा स्टार्ट कर सारा तो रनिंग एलईडी जल्द तुम जानव जो मेसीन रीडिंग स्टार्ट होगा तो एपर्त भी स्टॉप जलुची तो आम 10 मिनिट्स वेट कर 10 मिनिट्स पर आम देखा रनिंग एलईडी जलुआ एंड रनिंग एलईडी जल्दा बेल के रीडिंग अच्छी आम देखिपर एबे आपण मन देखथुवे रनिंग एलईडी ब्लिंक हो जाए तो रनिंग एलईडी ब्लिंक हो मैंने देखते हैं डिस्प्ले में देखे दूची आरईसी आरईसी मैंने रेकर्ड मैंने एबे ए डाटा लगर टेम्परेचर रीडिंग नवा स्टार्ट कर देची रीडिंग नवा मैंने रीडिंग मेसीन ने सेफ नवा स्टार्ट कर देची एंड ये गोटे लिखा हो अलराम अलराम 2900 जो डिग्री सेलसीयस आसी अलराम मीनस जेहेतु ट्रेनिंग में तुम मन कही मेसीन 2 degree 8 degree जदि 2 degree रु कमिला किंबा 8 degree अधिक हेले मेसीन कौन हम अलराम सैन आसो अलराम सैन आसिकी एमती टेम्परेचर तुम ब्लिंक हम एंड तो एबे देखु रनिंग एलईडी लाइट मोर ब्लिंक होची रनिंग एलईडी लाइट ब्लिंक होची माने एबे सेंसर मोर डाटा जो जाउची मोर ए डाटा लगर एबे मोर फीड होची तो डाटा लगर मोर सेव होची तो ए डाटा लगर मैक्सिमम 30 दिन जाए आम डाटा सेव कर पारिबा तो एबे माइंड को क्वेश्चन आस सर आम पर डे के टेम्परेचर आम रेकर्डिंग कर रखिपर तो ये डाटा लगर जो डिजाइन है इच 5 मिनिट्स से कौन करेंगे जो टेम्परेचर रीडिंग आसो सी तार स्टोर कर रखे सपोज मु 6:20 जो सपोज डाटा लगर को अन् कली तो सी कौन कर 6:25 6:30 6:35 6:40 6:45 6:50 6:55 7 तो इच 5 मिनिट्स इंटरवाल से डाटा मोर स्टोर कर रही है तो एबे तुम मैंने देखो एबे डिस्प्लेटा ऑफ हो जाए डिस्प्ले ये ऑफ हो स्टार्टिंग रो कही थी पावर सेविंग ऑप्शन डिस्प्ले ऑफ अच्छी तो एबे मते टेम्परेचर सपोज देखिवार अच्छी तो मुझे कौन करी तो मुझे एफ को 3 सेकंड प्रेस कर रखी 1 2 3 तो सीएफजी लिखा आसो सीएफजी आसला पर एफ को आउ थे प्रेस कर छाड़देले मोर टेम्परेचर डिस्प्ले आस जेहेतु एटा 8 degree ऊपर टेम्परेचर अच्छी से अलराम से ब्लिंक करुच्ची तो ये जो अलराम ब्लिंक मुझे पूर्व जो कहली जदि 8 degree अधिक टेम्परेचर 10 घंटा जब अधिक रोक तो आ भितर गोटे बजर अच्छी बजर बीप साउंड हम सेमती 2 degree जदि कम टेम्परेचर हो घंटाटे जाए जदि 2 degree कम टेम्परेचर रहा आ भितर भी सही बीप साउंड जो बजर अच्छी बजर ब्लिंक हम तो तुम मैंने जो मेसीन इनस्टल करेहेतु मेसीन थंडा ही नथिबो मेसीन रनिंग नथिबो तो तुम मानकर भी एमती जहाँ टेम्परेचर थी तुम एरिया रे टेम्परेचर डिस्प्ले आसिकी तुम एमती ब्लिंक हम तो मेसीन रनिंग हो सारापर मेसीन कूल हो सारापर ये टेम्परेचर जो 8 degree तलक आसत ये कन्स्टांट टेम्परेचर देखे आमती ब्लिंक हम ना तो यहाँ थी मोर डाटा लगर के सेटिंग कर सेटिंग करमी सेनसर कनेक्शन दबा और सेनसर कनेक्शन दे सारापर के रिडिंग को तुम चेक करिवा।